तो दोस्तों आपको कमेंट आता हमारे वीडियो के नीचे कि भाई साहब आप बताओ कि भाई ऑडियो किधर से लाए। भाई आपने सिखा दिया कि मेरे को तो रील्स बनाने आ गया खुद की आवाज़ पे। मेरा एक वीडियो बहुत ही अच्छा मतलब कि व्यूज़ आया था, उस पर आप लोग जानते ही होंगे अगर आप हमारे सब्सक्राइबर है तो। अगर नहीं है तो बन जाइए, मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आपको मैं बता रहा हूँ कि आज के वीडियो पे मैं आपको शेयर करने वाला हूँ कि आप कोई सा भी ऑडियो को कहाँ से लाए। भाई आप कहीं का भी वीडियो कहाँ से लाए अपने मोबाइल पे, आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो अपने मोबाइल पे, अपने गैलरी पे, आप किधर से लाए। तो आज का वीडियो यही टॉपिक होने वाला है। तो दोस्तों आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला। आप समझ गए हो कि मैं आज के वीडियो पे आपको क्या शेयर करने वाला हूं। आप फनी ऑडियो कहां से लाए, आप कहां से म्यूजिक को डाउनलोड करें। अगर आपको सैड म्यूजिक चाहिए तो आप कहां से डाउनलोड करें उसे। अगर आपको मतलब कि कोई सा भी सैड वीडियो चाहिए, अगर आपको सैड स्टेटस चाहिए, अगर आपको सैड स्टोरी चाहिए, अगर आपको फनी ऑडियो चाहिए, अगर आपको कोई सा भी ऑडियो म्यूजिक वीडियो कुछ भी चाहिए दोस्तों, तो आज मैं आपको प्रोवाइड करूंगा इस वीडियो के अंदर ही। बट एक रिक्वेस्ट है आपसे, ये वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करना है आपको बस, और मैं कुछ नहीं बोलूंगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आप हमारे वाईटी स्मार्टी चैनल पे नए हो और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, तो जल्दी से जाओ, जल्दी से पहले नीचे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लो, जिससे कि आपको हमारे न्यू अपडेट इसी तरह के सोशल मीडिया के रिगार्डिंग अपडेट्स मिलती रहेगी। दोस्तों आपको आज मैं एक ऐसा एप्लीकेशन शेयर करने वाला हूं दोस्तों, आपको मैं आज ऐसा एक एप्लीकेशन बताने वाला हूं। और दोस्तों एक बात और, अगर आप आईफोन यूजर हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट। अगर आप आईफोन यूजर हो चाहे एंड्रॉयड यूजर हो, ये एप्लीकेशन दोनों यूजर के लिए है। और सबसे बड़ा, ना ही ये मोड एपीके है ना ही ये कुछ है, ये है प्ले स्टोर पे अवेलेबल। और आपको मैं लिंक दूंगा इस वीडियो के बीच में, ठीक है। आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे नहीं देने वाला हूं, क्योंकि फिर आप वीडियो को पूरा एंड तक वॉच नहीं करोगे और आप बिना प्रोसेस जाने ही हिल जाओगे यहाँ से, ठीक है। क्या बढ़िया था गुरु। इसलिए मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक नहीं देने वाला हूं। अगर आपको लिंक चाहिए तो आप मेरे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके मेरे को डीएम करके मेरे से लिंक इजीली ले सकते हो। बट आप वीडियो को एंड तक वॉच करोगे तो आपको तो मिल ही जाएगा लिंक वीडियो के बीच में, ठीक है दोस्तों। अब मैं आपको दोस्तों बता दूं कि ये कौन सा एप्लीकेशन है। तो दोस्तों अब मैं आपको बता दूं कि ये एप्लीकेशन का नाम क्या है। बट एप्लीकेशन का नाम जानने से पहले आपको ये मैं बता दूं कि ये एप्लीकेशन यूज किस किस टाइप से होता है। अगर आपको दोस्तों कहीं का भी आपको कहीं म्यूजिक चाहिए, आप पे वाईटी का मतलब कि यूट्यूब का कोई भी म्यूजिक को डाउनलोड कर सकते हो इस एप्लीकेशन से, आप इजीली डाउनलोड कर सकते हो। आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, आपको क्या करना है, कुछ नहीं करना। अगर आपको फनी ऑडियो चाहिए तो आप जाओ यूट्यूब पे, आप जैसे यूट्यूब पे सर्च करोगे रील्स बैकग्राउंड फनी म्यूजिक या फनी ऑडियो, आप सर्च करोगे, ऐसा आपके पास भर भर के इतना सारा रिजल्ट आने वाला है, इतना सारा रिजल्ट आने वाला है। और आपके पास इतना फनी वीडियो आ जाएगा, इतना फनी वीडियो मतलब फनी वीडियो के साथ साथ म्यूजिक भी आ जाएगा, कुछ कहने की बात नहीं है, ठीक है। आपके पास आप फनी वीडियो आ गया, आप फनी वीडियो म्यूजिक भी आ गया, आप ले लियो, ठीक है। अगर आपको कोई सा भी एनसीएस म्यूजिक को डाउनलोड करना है तो उससे भी आप एनसीएस म्यूजिक को डाउनलोड कर लो। आप इजीली जाओ यूट्यूब पे एनसीएस म्यूजिक सर्च करो, आपके पास आएगा बहुत सारे वीडियो, आपको जो सा भी पसंद है वीडियो उसे सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करने के बाद क्या करना है, आपको उसका कॉपी करना है लिंक को, उसको जाना है नीचे पे देख सकते हैं मेरे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, ये जो शेयर वाला बटन दिख रहा है ना, इसे टैप करना है और शेयर बटन पे टैप करके इसका कॉपी लिंक कर लेना है। कॉपी लिंक करने के बाद अब आता है आपको मेन काम। क्या होता है दोस्तों, अब आता है मेन काम जो कि आपको इस एप्लीकेशन का है। अब दोस्तों उस एप्लीकेशन का नाम मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसका नाम है ब्लैक होल। यानी कि आपको दिख रहा होगा मेरे स्क्रीन पे, यही एप्लीकेशन है और प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। आप इजीली जाओ ब्लैक होल सर्च करो और ब्लैक होल को सर्च करके आप इजीली ये एप्लीकेशन अपने मोबाइल पे इंस्टॉल कर लो। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों अगर आप आईफोन यूजर हो तो आपको ऐप स्टोर पे मिल जाएगा, अगर आप एंड्रॉइड यूजर हो तो आपको यहाँ पर प्ले स्टोर पे भी मिल जाने वाला है। दोस्तों आपको ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो और डाउनलोड करने के बाद आपको कैसे कैसे क्या क्या प्रोसेस करना वो भी मैं आपको बतला ही देता हूँ। दोस्तों आपको क्या करना है, आपको इजीली कोई भी ऑडियो का वीडियो का लिंक को कॉपी करना है आपको जो चाहिए, और कॉपी करने के बाद आपको दोस्तों क्या करना है, अब मैं आता हूं अपने मोबाइल स्क्रीन पे, ठीक है।
अब दोस्तों आपको वो लिंक को कॉपी कर लेना। मैं ऑलरेडी लिंक को कॉपी कर लिया हूं अपने मोबाइल क्लिपबोर्ड पे, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये एप्लीकेशन है ब्लैक होल जो आप डाउनलोड किए हो, आप इसे इजीली ओपन करो और ओपन करने के बाद कुछ और आपको यहाँ पर ब्लैक होल एप्लीकेशन कुछ इस टाइप का आएगा। आपको कुछ नहीं करना, आपको लिंक को कॉपी करना, लिंक कॉपी करके यहाँ पर आपको टैप करना, बस बीच में टैप करना। यहाँ पर प्लीज वेट लिखाएगा और प्लीज वेट लिखाने के बाद यहाँ पर 2 या 3 मिनट, जितना मिनट का वीडियो है आप मान के चलो उतना मिनट लगेगा आपका। देख सकते हैं डाउनलोड स्टार्ट हो गया। अब आपका कितना नेट स्पीड है उसके रिगार्डिंग आपका वो वीडियो आपका गैलरी पे सेव हो जाएगा। मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ दोस्तों, मैं यहाँ पर रिजल्ट दिखा नहीं सकता हूँ। अगर आपको रिजल्ट देखना है तो आप जाकर अपने से खुद से यूज़ करो और यूज़ करके मेरे को बताओ कमेंट में। और अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक भी करो और अपने दोस्तों को साथ शेयर भी करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करो। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मेरा डाउनलोड कंप्लीट लिखा गया। अब मैं जाता हूँ अपने गैलरी पे और गैलरी पे जाने के बाद मैं यहाँ पर ओपन करके दिखाता हूँ कि मेरा वो वीडियो डाउनलोड हुआ है कि नहीं हुआ है। दोस्तों मैं यहाँ पर दिखाता हूँ मेरा ये वीडियो डाउनलोड हो गया। तो यही वीडियो मैं डाउनलोड कर रहा था, यही वीडियो है यूट्यूब का, यही वीडियो मैं डाउनलोड कर रहा था और डाउनलोड मेरा हो गया वीडियो। आप इसी तरह अपना कोई भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों आपका प्रॉब्लम तो 110% सॉल्व हो गया होगा। अब आप जाओ खुद के वॉइस पे रील्स बनाओ, चाहे फनी वीडियो बनाओ, चाहे कुछ भी बनाओ। अगर आप चाहो तो कहीं का भी वीडियो उठा के लाओ। अब आप पूछोगे दोस्तों कि आपने तो बताया वो तो जो वीडियो बताया इससे तो वीडियो डाउनलोड हो रहा है, मैं ऑडियो कहाँ से लाऊं? दोस्तों आप क्या कर रहे हो भाई, आप क्या कर रहे हो? मैं एक वीडियो में क्या हूं, आपको यहाँ पर आई बटन पे पॉपअप होता दिख रहा होगा। अगर आपका वीडियो से ऑडियो कन्वर्ट करना है तो आप इस एप्लीकेशन का यूज करो, कोई भी वीडियो से ऑडियो कन्वर्ट हो जाएगा इससे, ठीक है, ये एप्लीकेशन से। और बहुत ही जल्दी होता है, कोई भी टाइम नहीं लगता है, टाइम टेकिंग एप्लीकेशन है ही नहीं ये। आप इजीली जाओ उस वीडियो को देखो। अगर आपको ऐसे कन्वर्ट करना, अगर आप इनशूट एप्लीकेशन से एडिटिंग करते हो तो आपको मैं बता दूं इनशूट एप्लीकेशन पे एक ऐसा ऑप्शन है जिससे कि आप वीडियो टू ऑडियो कन्वर्ट कर सकते हो। आपको मैं करके भी दिखाता हूं अपने मोबाइल से कि कैसे कैसे वो किया जाता है। अब मैं अपना स्क्रीन रिकॉर्ड को ऑन करता हूं और स्क्रीन रिकॉर्ड को ऑन करके आपको यहां पर दिखाता हूं कि आपको कैसे क्या करना है। तो दोस्तों आपको मेरे यहां पर स्क्रीन पॉपअप होता दिख रहा होगा। आपको यहां पर मैं इनशूट एप्लीकेशन को ओपन करता हूं और इनशूट एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद अब आपको कैसे यहां पर कन्वर्ट करना है, यही एप्लीकेशन पे कन्वर्ट होगा, यही एप्लीकेशन पे एडिट भी होगा। दोस्तों आपको यहां पर मैं ओपन करता हूं इनशूट एप्लीकेशन और इनशूट एप्लीकेशन ओपन करके वीडियो पे क्लिक करता हूं और प्लस वाले आइकन पे टैप करता हूं और प्लस वाले आइकन पे टैप करने के बाद आपको कोई सा भी वीडियो को एडिट करना, देख सकते हैं आपको यही वीडियो एडिट करना है। इसके बैकग्राउंड पे आपको म्यूजिक लगाना, तो यहां पर टिक पे क्लिक कर दीजिए। टिक पे क्लिक करने के बाद आपको यहां पर माई म्यूजिक का ऑप्शन दिख रहा होगा, म्यूजिक पे टैप करो। म्यूजिक पे टैप करने के बाद यहां पर आपको ट्रैक का ऑप्शन दिख रहा होगा, ट्रैक पे टैप करो और आपको यहां पर दिख रहा होगा एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम वीडियो, तो यहां पर टैप करो। टैप करने के बाद आपको जो मैं यहां पर डाउनलोड किया हूं इसे मैं टैप करता हूं और टैप करने के बाद देख सकते हैं ये वीडियो है और ये नीचे ऑडियो है। यहां पर टिक पे क्लिक करोगे तो आपका 1 सेकंड के अंदर ही आपका ऑडियो बन जाएगा, यानी कि वीडियो ऑडियो बन जाएगा। अब आपको यहां पर जहां मन चाहे वहां आप स्प्लिट करके ये ऑडियो को यूज कर सकते हो। अगर इसका वॉल्यूम कम कर रहे हो तो वॉल्यूम पे टैप करो, वॉल्यूम को कम कर सकते हो। आप इसी तरह का यूज करके अपना खुद का रील्स वीडियो बना सकते हो। अपना खुद का, अगर आपको व्लॉग एडिट करना तो व्लॉग भी एडिट कर सकते हो। अपना खुद का बहुत चीज कर सकते हो। दोस्तों आपको ये वीडियो तो यूजफुल लगा ही होगा। दोस्तों तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए नहीं हो तो जल्दी से जाकर मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर देना। मिलते हैं गाइस ऐसी किसी नई वीडियो की तरफ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।